मैंने तेरा मेल का ऑफलाइन हुआ। क्या ऑफलाइन हुआ एग्जाम? ऑनलाइन थोड़ी। अब मेरे भाई सेकंड ईयर के Let's fight together. ये बोल रहा है इसकी कल एग्जाम है और इसने आज लिया, मतलब बुक। और पढ़ाई करने नहीं कर रहा है, इधर गेम खेलने आया। लैब को बैठूंगा पढ़ने। तो इसको ये बोल रहा, भाई मैंने 12th का तो एक भी बुक नहीं लिया था और मेरे एग्जाम भी होके चले गए। कलाकार बंदा यार, हम थोड़ी हैं। कोई बंदा नहीं है ना। यार मैंने फोन खोला। मैं चल यूट्यूब पे क्लासेस ले लूंगा। साला यूट्यूब की जगह पता Watch नहीं out! पबजी कैसे खुल गई। Excellent work! मन नहीं आ रहा पबजी खुली कैसे यूट्यूब की जगह। होता है ऐसा, बहुत बार होता है। यूट्यूब की जगह बहुत कुछ खुल जाता है। नहीं, वो तो कल खुला था। कल भी ये ट्राई भी करा था ठीक है। पढ़ने की। आज फोकस पबजी पे है। रुक रुक रुक, उसको फिनिश मत कर। शॉटगन। मैं S1987 इससे फिनिश करने वाला था रे। पहले नहीं बता सकता। अरे थाम ना, Okay, अरे याद कर रुकना, ली। एमएस मैं मारता हूँ, कहाँ पर है? watch out! आ रहा हूँ, जा रहा हूँ यार। वो शॉटगन लेके ही घूम रहा हूँ। Watch out! तो मैं आके छोड़ना, देखेंगे बाद में। तो तू पहले बोल देता। मैं बोला शॉटगन है मेरे पास, शॉटगन लेके घूम रहा हूँ मैं। बड़ा हाँ, मैं ढीठ है मार रहा यार। Okay, हूँ, watch out! मैं मार रहा हूँ। Watch out! लास्ट गेम भी 0 पे गया था, मैं मार लेता हूँ। Watch अबे out! मार रहा हूँ भाई, मार रहा हूँ, साले इतना नजदीक आया यार, बुरा मारूंगा। अभी देखते रहा भाई, इसे स्क्वाड में से 50-60 बंदे तो इसे नॉक कर दूंगा। अपनी स्क्वाड में दूसरी में। वो तो मेरे को वो तो पता नहीं, बट नॉक तो कर दूंगा। अरे भाई ये इसका मत समझ, मेरे को समझा ना, तेरे भाई ने सोलो में 5-6 लोगों को नॉकआउट किया है। नॉक करा है ना, किल थोड़ी करा है। ये देख ना, अब किल हो जाता मैं। मेरे एचपी देख, साले ने क्या डैमेज दिया मेरे को। अरे बंदा आ रहा है मेरे ऊपर, बंदा आ रहा Oh, है। इधर इधर रिक्वेस्ट watch करो। out! Watch out!
कहाँ का बंदा? Watch out! Help! बंदा आ रहा है शायद। कोई नहीं आ रहा है, कोई नहीं आ रहा है। I need गया consumables. गया एक नॉक। अरे ग्रेनेड नहीं है यार, ग्रेनेड चाहिए था। अरे तो इधर आ, अरे मैं बहुत आगे हो रहे। Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! साले बॉट मारने के लिए। शांत रहे, शांत रहे। दो लोग, दो नॉकआउट है, दो नॉकआउट है। नहीं नहीं, सुपर Watch स्टोर में out! बचा Watch है। out! एक ऊपर आ रहा था। मार दे अब ऑल्टेड। हट जा। तुम लोग तो कुछ भी किल नहीं देते रे, इसे सनन जैसे मारते हो यार। यहाँ पर कितने बॉट आए हुए हैं? अरे नहीं, यहाँ पर बहुत सारे बॉट आए यार। सबको मार दो, हमें लिए कुछ मत छोड़ो साले। लेवल 2 का वेस्ट अगर मिला तो मार कर देना। अरे ये लोग साले गरीब थे, के बस तो कुछ ये भी नहीं थे, मतलब हीलिंग का सामान वामान कुछ भी नहीं था। पता ना। ये है कौन हरामी? खेल है 9 mm। ओ 7 mm। No! मत ले। Excellent work! I got supplies. Marked a location.
I'll take it. I'll take it. नको नको फर्स्ट एड आहे माझ्याकडे. 2 फर्स्ट एड आहेत. बस झालं 2 फर्स्ट एड. तुम्ही लोक कुठे येतात मला मारायला हे सांगा आधीच. तू तर साहिल किती किल चोरतोस माझे. I got supplies. I got supplies. SMG एक्सटेंडेड है किसी पे? प्लेयर चलिए यहाँ पे. Watch out. Watch out. अरे नको डीपी डीपी नको आहे. चालव चालव. हे केम चालत आहे रे. Search for vehicles. हाँ डीपी. अरे साहिल तुझा आवाज लय कमी येतोय भावा ऐकायला नाही येत. हळू एकदम हळू काय बोलते का ग. Form up. Excellent work. Marked a location. I got supplies. I'll take it. Get in the car. एमएस गाड़ी चलाएगा क्योंकि एमएस के 5-6 किल है. Okay. ओके 10-12. फिर तुम क्या करो? 10-12 किल है. 12 होगा तो एडजस्ट कर लो. एमएस के मोस्ट किल कितने हैं भाई इस सीजन के बता दियो पहले. स्क्वाड में. अरे साले बता ना क्या हुआ. टीपी भी क्या है. टीपी में ना था. टीपी में था. कितना? रैंक में. ये बताऊंगा. अब ये मत कहना मैं नहीं बताऊंगा. Excellent work. कितने 16 किल है एमएस क्या. 26. अरे क्या बात है. 600 बोला 600. Excellent work. हाँ 600 तो पता है पूरे सीजन के. मैं मोस्ट किल पूछ रहा हूँ. Marked a location. क्या लूट लो ड्रॉप. और लेवल 3 हेलमेट मिलेगा तो पिकअप के लिए दे देना. कोई नहीं चला रहा है क्या. हम ले ली ना. नहीं झूठे. हम तो ले ले. तुमको लग रहा है मैं छोड़ूंगा. अरे भाई दे रहा हूँ यार थोड़ा रुकना यार. क्या बदतमीजी करता है रे तू. कोई गुंडा कर दी नहीं फालतू में. I got supplies.
85 का चले वो है। Marked a location. सामने वाले घर चलते हैं। Okay. Let's go. एमएस आना। Get in the car. मैं किसके नजर करके सो गया। इधर ड्रॉप। अरे साला कितना आगे जाएगा भाई, कब डालेगा ड्रॉप? वही जा रहा, गियर भी नहीं रहा। अभी साला क्या घर लेके जाएगा क्या प्लेन आप ड्रॉप? उनके प्लेयर आ रहे थे। फ्लेयर में ड्रॉप लेके आया था। ये तो फ्लेयर ड्रॉप लेके आया था यहाँ पर। Watch out. इस साइड दूर है शायद, थोड़ा मार्क नहीं लग रहा है। सिगरेट खाऊंगी ये धुआं उड़ाएंगे, धुआं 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 करेंगे अभी। इधर इधर एमएस के ऊपर डाल दे मार्टी। वैसे भी ऑफलाइन है एमएस। आए आए कहाँ एमएस हैं? ये देख इधर लेटा है। Marked a बैठे हुए हैं, location. बैठे। मेरे पास है ना इमरजेंसी बैकपैक है, कभी किसी को चाहिए तो ले लेना। इमरजेंसी बैकपैक। हाँ। अच्छा Marked a location. पहले क्या फिर। अब तो लोग के भी चले गए होंगे। ये टाइम टाइम पे जगह चेंज कर रहे हैं देख। बंदे भी आएंगे। आ गई लैम्बो लैम्बो आ गई, लैम्बो लैम्बो आ गई। Watch out. आ गई। Watch out. Watch out. नहीं तू मेरे को मारेगा ही नहीं, मार ही नहीं सकता। ये गेट कौन बंद कर गया, गेट खोल दो। Marked a location. वो तो खा गई। Hold it up.
अबे सालू ग्रेनेड वेनेड सब उतर लिए क्या? नहीं है तेरे पेटी में से कोई तो उड़न छू कर दिया। बैकपैक खाली करनी पड़ेगी। नहीं, मेरे पास है। अरे ये इमरजेंसी का फेंक देता है इसमें, जरूरत भी नहीं। जाते थे कोई बंदा लैम्बो ले लेना, लैम्बो Okay, चलाओ। let's go. हालांकि क्या जोन बना है, इतना गधेड़ा। क्या जा रहा है क्या गाड़ी में बैठने? यहाँ एमएस की कुर्बानी देते हुए। एमएस अरे तुम्हारी वर्षा कुर्बानी खाली नहीं देती। समोसा वॉच टावर के। पर वहाँ एमएस का एक किल मिला होगा, नॉकआउट वाले का। कहाँ ही रोक दिया। हमें नहीं मारना चाहिए। साले अब मर गया, उसको रिकॉर्ड कैसे चालू करेगा? क्या फायदा, क्या किसका Watch करेगा? out. फिर रिकॉर्ड करे कि लाइव चल रही है। मतलब पूरा गेम ये कर रहा था तू पहले से? अच्छा ओहो, नाइस, बहुत बढ़िया। अबे साले सांप किधर रेंग रहा है इधर? लो मैं मोली मारता हूँ। दुसऱ्यांचा चोरून घालतो सूट, तोता कर 50 रुपये। बताओ, दोनों हाफ फ्राई बन जाएंगे ऊपर। चार में तो यूरोप ले रहा हूँ भाई साहब, तुम खतरनाक। गाड़ी खड़ी है Marked a यहाँ। location. Marked a location. गाड़ी गाड़ी Watch गाड़ी। out. और एक है शायद, ऐसा लग रहा है मेरे को रे। आई डोंट नो। Watch वो रे। out. Watch out. Watch out. Watch out.
देखते नहीं है शायद, हो गया खत्म। अरे होगा तो बाद में फैन मीटअप कर लेंगे, चल। चले लकी, लकी चलना लकी। Watch out! Watch यहाँ पे है out! बंदे। Awesome! Awesome! अरे हम यहाँ पर रिच पे इधर रुक सकते हैं, बस कवर मिल जाए इधर पेड़ वेड़ का। पत्थर पर नहीं है ना पूरा जोन में, टेम्पररी तो है बट। Watch out! गाड़ी आई, वो Watch गाड़ी। out! अरे नहीं तो Marked बंदा a साइड। location. Marked a location. Marked a location. बहुत बड़ा है, सोलो बचा है अब। भाई ये रहा। खत्म खत्म खत्म। We are number We are one. number one. We are number We are one. number one. कहाँ से मारा बे? इतनी दूर Marked से a मारा। location. अरे हैकर है मानुस हैकर। है। देखिए कहाँ से मार रहा है। रामी मानुस।